ये बेबी टर्टल 15-20 डेड टर्टल्स के बीच इकलौता सर्वाइवर था एक होलसेलर के यहाँ, तो मुझे इसको पनाह देने की जरूरत लगी। इस कंटेनर बॉक्स में कुछ पत्थरों को इकट्ठा रखने के बाद 26 डिग्री पे हीटर सेट किया, डीक्लोरिनेटेड वाटर ऐड करा और इस हीट लैंप को असेंबल करने के बाद मैंने इसी डब्बे पे क्लिप इन कर दिया। ड्राई एरिया पे लाइट को मैंने फोकस किया, ब्राइटनेस एडजस्ट करी और टर्टल को इसमें रिलीज कर दिया। ये इसमें बास्किंग करने लगा था। मैंने कैल्शियम के कुछ टुकड़े काट के इसमें ऐड कर दिए। टर्टल को डेली 2 से 3 घंटे छोटे डब्बे में निकाल के मैं डायरेक्ट सनलाइट देता हूँ और खाने